हेलो दोस्तों, हमारी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। हमारे भिखारी ब्लॉग में आप सभी का जो स्वागत है। तो इस चैनल में ऐसे ऐसे वीडियो देखने को मिलेगा। आज फिलहाल शिकारी पे निकल गए हैं, जिसे देख के आपको काफ़ी खुशी मिलेगा और काफ़ी मज़ा आ जाएगा। तो फिलहाल पहुंच चुके हैं हमारी मंजिल की तरह। यहाँ पे जाल खेलने वाले हैं, देख सकते हैं। देखते हैं, काफ़ी मज़ा आएगा वीडियो में देखने के लिए। आप इस वीडियो पे पूरा मज़ा आ जाएगा, जिससे आप देखने को चिड़िया कैसे मारते हैं उसका भी तरीका निकल जाएगा। और हमारे यहाँ अभी शुरुआत कर रहे हैं खेलने का तरीका, और काफ़ी मज़ा आएगा इस वीडियो में। आप बने रहिए वीडियो पे। देख सकते हैं यहाँ पे खेलने वाले हैं, अभी शुरुआत कर रहे हैं। फिर यहाँ से लेकर रस्सी जाएगा, वहाँ झोपड़ी बनेगा। और ये भी आया है फिलहाल, देख सकते हैं नज़ारा। और अभी बनाएंगे, फिर मिलते हैं। Broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. I hate all this overthinking. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver, no more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar, bring me back to where we started out. तो फिलहाल तैयार होने वाला है, अभी थोड़ा सा बचा है, फिर तैयार हो जाएगा इधर। तो वीडियो में बने रही। Out of now, to where we started out. बस थोड़ा सा बचा है, अभी तैयार हो जाएगा। इसमें जितना भी अंदर घुसेगा ऐसे खींच देंगे, फिर अंदर में फंस जाएगा। जितना भी जो बाउंड्री दिख रहा है उसमें अंदर घुसेगा, वो सब चिड़िया फंस जाएगा। जितना भी इधर का पानी को डाल देंगे, और जो कुआं खोदे हैं, जैसे अंदर पानी घुसने के लिए घुसेगा तो फंस जाएगा। ऐसा मज़ा आ जाएगा। फिर वहाँ झोपड़ी बनेगा, जो बैठा है जब वहाँ पे। तो फिलहाल तैयार हो गया। यहाँ से पानी पीने के लिए यहाँ से रस्सी गया है नीचे ये वाला। फिर यहाँ झोपड़ी बन रहा है, छुपने का जगह, जिसमें जितने भी चिड़िया आएगा वो इसमें उतरेगा पानी पीने के लिए। फिर इसमें से वो वहाँ झोपड़ी में छुपा रहेगा, वो वाला खींचेगा, फिर जाल उठ जाएगा। जाल यहाँ पे है, देख सकते हैं वाला। फिर इधर का फिनिश होने वाला है। तो फिलहाल झोपड़ी तैयार होने वाला है, तैयार हो गया। तो देख सकते हैं फिलहाल तैयार हो गया है यहाँ जाल का व्यवस्था। इधर झोपड़ी भी बन के तैयार हो गया। फिलहाल अभी अलग ही नज़ारा चल रहा है। पूजा पाठ चल रहा है अभी, देख सकते हैं।
तोला दे था इठन के देवता ला दे था इठन के खेत मालिक ला जो बुढ़िया हमन ला इसमें नहीं जुछा भी फिरावे जय रे मालिक। आज तो दारू दे था माखू दे था आन दिन ले खुखरी देबो खून चुहाबो बढ़िया बजाबे था और बढ़िया बढ़िया ला झीन देबे सरहा मरहाला दे देबे काकर गोड़ टूटी से उसने चिराए के ईठी दे दे झोपड़ी में घुसने वाला है फिलहाल देख सकते हैं। देख सकते हैं चिड़िया आने का इंतजार है कितना देर में आता है फिर फंसेगा ही फंसेगा। फंसने के बाद में आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हैं फंस चुका है हमारा एक चिड़िया आ गया है। फिलहाल चिड़िया देख सकते हैं कितना बड़ा है काफ़ी मज़ा आ रहा है देखने के लिए। तो एक चिड़िया फंस चुका है देख रहे हैं ना काफ़ी बड़ा है खाने में मज़ा आ जाएगा ये वाला चिड़िया का तो काफ़ी टेस्टी होने वाला है ये चिड़िया। तो देख सकते हैं फिलहाल इस बोरे में पूरा फुल है मतलब कि आज का वीडियो इतना ही। तो इस चैनल में ऐसे ऐसे वीडियो देखने के लिए आप सभी को मिलेगा और नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक शेयर ज़रूर कीजिए क्योंकि ऐसे वैसे वीडियो इस चैनल में मिलता रहेगा और काफ़ी मज़ा आएगा। इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए आगे भी नए नए वीडियो देखने के लिए इस चैनल को मिलेगा। फ़िलहाल बंद हो गया तो तब तक के लिए बाय।